डालने जा रहे हैं माइक्रोवेव। पापा अपने ऑफिस जा रहे हैं। मानो चाहे ना मानो, मैं गुड गर्ल तो बन चुकी हूँ गाइज। हाय गाइज, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। नहा वहा के तैयार हो चुकी हूँ और जा रही हूँ पापा के लिए ब्रेकफास्ट बनाने, और मोस्ट प्रोबेबली अपने लिए और परी के लिए भी बनाऊँगी, बिकॉज परी की छुट्टी है, कल उसका एग्ज़ाम है, तो शी इज़ प्रिपेयरिंग फॉर दैट थिंग। तो आई एम नॉट एक्सपेक्टिंग कि वो कुछ भी बनाए, तो मैं उसके लिए बनाऊँगी। सो लेट्स स्टार्ट द व्लॉग, और आई होप यू गाइज आर लाइकिंग इट। मानो चाहे ना मानो, मैं गुड गर्ल तो बन चुकी हूँ गाइज। पापा के लिए चाय और पानी लेके जा रही हूँ। अब तक मैं कहती थी कि पापा खुद से लें, बट मैं पापा को प्रिंस ट्रीटमेंट दे रही हूँ ना। और फिर ये भुजिया बना दिया है मैंने पापा के लिए, फिर रोटी और पोहा बनाना बाकी है। यो इट्स मोर लाइक कि जो तुम्हारे अपने हैं तुम उनको इम्पोर्टेंस ही ना दो, और फिर बाहर वाले लोगों को इम्पोर्टेंस दो। तो पहले घर में इम्पोर्टेंस दो। चाय डिप करके खा लूँ क्या? दूसरा चाय ले लेती हूँ। सी दिस, एंड दिस, ओ माय गॉड। तो रोटी बना रही हूँ मैं भाई। इतनी गोली रोटी मेरी बन रही है, ओहो। मैं कैसे इतनी अच्छी बच्ची बन रही हूँ, गुड गर्ल मैं कैसे बन रही हूँ? मेरे को समझ नहीं आ रहा है। मेरे को गुड गर्ल नहीं बनना है भाई। रोटी बेल रही हूँ, मेरे को रोटी नहीं बेलना है, मुझे नहीं पसंद है। सो गाइज, मेरी नेबर ने घाटी भेज दिया है, तो अब मैं जा रही हूँ घाटी खाने। घाटी विथ बचा हुआ चाय। चाय को गर्म करने जाती हूँ गैस पे, तब तक याद आता है कि ये जल जाएगा चाय, इसकी क्वालिटी ख़राब हो जाएगी। माइक्रोवेव करते हैं। आई नो तुम लोग सोचते होगे बस माइक्रोवेव माइक्रोवेव दिखा रही है, बट ट्रस्ट मी, ऐसा कुछ नहीं है। इट्स जस्ट एन एक्साइटमेंट। मैं बहुत खुश होती हूँ जब कोई नया सामान आता है, तो बिकॉज़ ये सामान काफ़ी टाइम से सोचा जाता है कि आएगा आएगा, फिर वो सामान आता है तो मैं कुछ ज़्यादा ही एक्साइटेड हो जाती हूँ, और मैं उस चीज़ को एक्सप्रेस करती हूँ, यू नो। इसलिए हमको अपने हर एक मोमेंट्स को एंजॉय करना चाहिए, बिकॉज हु नोज़ यू आर टुडे एंड नॉट टुमारो। दिस माइक्रोवेव इज़ टुडे, कल बिगड़ जाए, हु नोज़। चलो ब्रेकफास्ट करते हैं पहले, फिर पढ़ाई करते हैं। कैसा लगा मेरा मजाक? बेचारी का ब्रेक टाइम चल रहा है, ब्रेकफास्ट कर रही है, मौसी से बात कर रही है। मौसी अपने स्कूल में बच्चों से डांस करवा रही हैं। दिखाना ज़रा, ये देखो गाइस, गवर्नमेंट स्कूल है। हाँ, अरे अरे अरे, वाह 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 वाह, ओ माय गॉड, आंटी भी डांस कर रही हैं। अम्मा बिलीव मी, मस्त डांस कर रही हैं आंटी भाई। आई रियली होप कि आई डू मेक अ गुड व्लॉग्स फॉर यू गाइज, बिकॉज आई डू नॉट वॉन्ट यू गाइज टू बी बोर्ड। देखती, बिलीव मी। तो कल मैं ये स्विच बोर्ड लेके आई थी, और मेरे को इसको इंस्टॉल करवाना है घर में। यहाँ पे इंस्टॉल कराना है, सो दैट यहाँ पे हम लोग मिक्सर, बॉयलर और स्टीमर हम रख सकें। तो अब बेसिकली हमें वहाँ से, आप देख रहे हो, अब बेसिकली हमको वहाँ से कनेक्शन लेना है, दिस वे, एंड द स्विच विल कम हियर। नाउ द प्रॉब्लम इज़ कि किचन बहुत छोटा है, एंड यहाँ पे माइक्रोवेव रख रहे हैं। हमारे पास ये 3 एक्स्ट्रा अप्लायंसेज हैं जो हमको वहाँ रखना होगा, और अगर हम वहाँ रखते हैं तो वहाँ पे बहुत क्योटिक लग रहा है, एंड फिर हम ये सारी चीज़ें कहाँ रखेंगे, बिकॉज हमारा किचन काउंटर ऐसा ही है, छोटा सा है। अभी आपको मेस्ड दिख रहा होगा बिकॉज ऑफ दिस ओनली, बट जनरली हमारा किचन ऐसे नहीं रहता है, एंड वी डू नॉट वॉन्ट एनी अदर फर्नीचर जिसमें हम माइक्रोवेव रखें, बिकॉज वी लिव इन अ रेंटेड अपार्टमेंट एंड वी डोंट नो कि हम कब चेंज कर जाएं। बाय द वे, हाय। सो अभी भैया आ रहे हैं जिनको इंस्टॉल करना है, तो हम इंस्टॉल करवाते हैं वहाँ पे। दिस इज़ ऑल्सो द पार्ट ऑफ माई लाइफ गाइज, बिकॉज पूरे दिन पढ़ाई नहीं करना होता है, काम नहीं करना होता है, इसके अलावा भी चीज़ें होती हैं। ऑलमोस्ट पाइप लग चुका है, बस सेटिंग करना बचा हुआ है। 10 मिनट बस 10 मिनट। और सब लोग भैया को फ़ोन कर करके, भैया मेरे घर आ जाइए, मेरे घर आ जाइए, परेशान कर दिए हैं सब। तो गाइस, 1 बोल मैक्रोनी बनने जा रही है।
चीज़ डाल के और वो भी परी बना रही है। सो गाइस अब हम इसको डालने जा रहे हैं माइक्रोवेव में। डाल दिया। सो गाइस पापा अपने ऑफिस जा रहे हैं और बैग पैक कर लिए हैं और मम्मी इधर इंतज़ार कर रही हैं कि पापा निकलेंगे तो फिर आराम करेंगी। स्कूल से अभी अभी आई हैं। सही बोल रही हूँ ना मम्मी? सीरियल देखेंगी। ये रिश्ता क्या कहलाता है। सही बोल रही हूँ ना मम्मी? मम्मा पैसा 100 रुपये आज मिला है। 500 लास्ट टाइम मिला था, घाटा हो गया। मम्मी घाटा हो गया। हम लोग से अधिक तो कान्हा को मिल जा रहा है। वही सरकार बाबा का है, एक कान्हा का बेचारा। आजकल कोई भी कंटेंट मिस नहीं कर रही हूँ मैं, देख रही हूँ मैं अपने आप को। ऑब्जर्व कर रही हूँ मैं। क्लिप आज हेयर बैंड डे है तो मैं हेयर बैंड लगाई हूँ। इतना काम की हूँ, सुबह से इतना काम की हूँ कि 12 बजने वाला है और अभी तक अपना किताब नहीं उठाई हूँ। काम ही करने में थक गई हूँ मैं, सही बता रही हूँ। ऐसे करने की ज़रूरत है ना। सीखेगी ये भी स्कूटी चलाना एग्ज़ाम के बाद। छोटी आएगी तो इसको छोटी को भी सिखा दो। छोटी तो सीख चुकी है, बस चलाती नहीं है। बाय बाय, सी यू सून। One eternity later. तो पापा के जाने के बाद इट वॉज अ सीन लाइक ब्रेक डाउन हो गया सी। सो मैंने व्लॉग किया नहीं है। दिस इज़ द नाइट व्यू एंड आई एम एंजॉइंग इट एंड आई होप यू रियली लाइक दिस व्लॉग थोड़ा सा। एंड थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। विल सी यू इन द नेक्स्ट वन। बाय बाय।